Hey guys, it's me Adit Kundra from Adit's Guitar Lessons. आज का जो वीडियो है, it gives me an immense amount of joy and pride क्योंकि मैं आज लॉन्च कर रहा हूँ अपना खुद का म्यूजिक स्कूल जिसका नाम है म्यूजिक एकेडमी। अगर आप मेरे को सोशल मीडिया में फॉलो करते हैं तो आपने देखा ही होगा पिछले काफी दिनों से मैं थोड़ी बहुत टीजर्स ड्रॉप कर रहा था you know, about this academy. And ये वीडियो जो है इसमें मैं आपको बताऊंगा everything about this really amazing school. Music Educademy ki jo vision hai, that is to provide exceptionally high quality content to all aspiring guitar players in a very simple, selective and structured manner. To ye jo simple, selective, structured hai, ye mera khud ka ye model hai jisko main 3S model bolta hu, and main apne har course ke launch ke time iske bare mein baat karta hu. So let me just quickly reiterate ki iska matlab kya hai. To agar hum aaj ke students ko dekhenge to the biggest issue which they face is not lack of information, but it's the other way around, कि उनके पास इतना ज़्यादा overload है information का कि उनको पता नहीं लगता कि क्या चीज़ करनी है, and that is where being selective helps. तो मेरी जो music academy होएगी, इसमें जितना भी content होएगा वो बहुत ही selective होएगा, which is the right thing for every student to grow. Next is simple. तो मैं सारी की जो information होएगी उसको बहुत ही simple तरीके से deliver करूँगा, and of course structured. तो जितना भी content होएगा, चाहे वो workshops होए, चाहे वो lessons, चाहे कुछ भी हो, it's going to be structured from beginner to advanced level, ताकि सबको easily सब कुछ concept समझ में आ जाए. So basically music academy इसी चीज के लिए stand करेगी, to provide the best guitar lessons in a very simple, structured and selective way. अब मैं आपको बताता हूँ कि music academy के member बनने पे आपको क्या क्या benefits मिलेंगे. So सबसे पहला benefit तो होगा access to masterclass. अभी जो masterclass है ये एक workshop होगी जो कि topic based होगी. Topic will either be decided by me और मैं academy members जो है उनके साथ एक poll कर लूंगा कि उनको किस टॉपिक की रिक्वायरमेंट है, एंड उस टॉपिक पे मैं कंप्लीट बिगिनर टू एडवांस लेवल पे पूरा एक्सप्लेन करूंगा. देयर इज गोइंग टू बी थ्योरी, देयर इज गोइंग टू बी प्रैक्टिकल एज़ वेल, ताकि आप उस कॉन्सेप्ट को इजीली इंटरनलाइज कर सकें. ये जो मास्टर क्लास है ये कुछ 1.5 से 2 घंटे की होगी हर टॉपिक की, एंड हर महीने हम ऐसी 2 मास्टर क्लासेस करेंगे. जस्ट टू गिव यू एन एग्जांपल, मेरा जो प्रैक्टिकल म्यूजिक थ्योरी कोर्स है वो भी एक 4-hour workshop/master क्लास है. तो आप ऐसे सोचिए कि आपको हर महीने ऐसी 2 मास्टर क्लास मिलेंगी जस्ट बाय बीइंग अ मेंबर ऑफ द एकेडमी. बट दैट्स नॉट ऑल, आप जिस भी महीने ज्वाइन करेंगे आपको उस महीने की 2 मास्टर क्लास तो मिलेंगी ही, बट एट द सेम टाइम जितनी भी पुरानी मास्टर क्लासेस हुई हैं स्टार्टिंग फ्रॉम जुलाई 2021 वो सारी की सारी लाइब्रेरी में अवेलेबल होंगी, तो आपको उनका एक्सेस भी मिलेगा. नाउ हाउ कूल इज दैट, बट नॉट एज कूल इज द सेकंड बेनिफिट जो कि है लाइव वीडियो क्लासेस. नाउ आई हैव ऑलवेज बिलीव्ड कि लर्निंग इज नॉट अ वन वे स्ट्रीट, व्हिच इज व्हाई आपको हर महीने बाय बीइंग अ मेंबर ऑफ द एकेडमी मेरे साथ 2 वीडियो क्लासेस मिलेंगी. ये वीडियो क्लासेस जो है ऑफ कोर्स दीज आर लाइव क्लासेस, एंड इट्स नॉट अ लाइव स्ट्रीम जिसमें आप मेरे को देख रहे हैं पढ़ाते हुए रियल टाइम में, आपको चैट करना पड़ रहा है लिख के. दिस इज गोइंग टू बी एन एक्चुअल Zoom कॉल, तो आप मेरे साथ कॉल पे होंगे, and you know we can actually see each other and of course the other group members as well, kyunki ye batch classes hone wali hain, but these are going to be a lot of fun. And of course agar aap thode bahut video shy hain, then you always have the option to keep your camera off, you're still a part of the video call. The intent of course is ki jo pura batch hai wo ek sath grow kare, and you know it's going to be a lot of fun as well. But that's not all, ye sari ki sari jo live classes hoengi inki bhi main recordings karke rakhunga, and these recordings will also be available in the library. To aap kisi bhi mahine agar join karte hain to you will of course get access to us mahine ki 2 live classes with me, but you will also get access to the recordings of all the previous months from July 2021. So third benefit hai, that is going to be something which I'm extremely excited about, and wo hai podcast. Now of course maine kabhi podcast mein play nahi kara hai, so it's going to be a learning for me as well, but you know it'll be fun. So I've always believed ki the fastest way to grow as an individual or as a musician is to of course learn from other people's mistakes, and yahi principle ko ध्यान में रखते हुए मैंने ये पॉडकास्ट का आइडिया कंसेप्चुलाइज किया है. तो इसमें क्या होएगा कि आई विल बी कॉलिंग सम गेस्ट्स, ऑफ कोर्स जो क्रिएटिव पीपल हैं, एंड दे कुड बी फेमस पीपल, दे कुड बी नॉट सो फेमस पीपल एज वेल, बट अगेन इट्स लेस टेक्निकल एंड इट्स मोर एक्सपीरियंशियल. बेसिकली जो पॉडकास्ट का थीम होएगा, दैट इज गोइंग टू बी प्राइमरली टू अंडरस्टैंड देयर एक्सपीरियंसेस, उन्होंने क्या चीज, क्या उनकी गलतियां रही हैं, उन्होंने क्या चीज अच्छी करी हैं, सो दैट ऑल ऑफ अस कैन ग्रो टुगेदर एज म्यूजिशियंस एंड ऑफ कोर्स बेटर ह्यूमन बीइंग्स एज वेल. तो हर महीने माई प्लान इज कि एक एक पॉडकास्ट होगी जिसका ऑफकोर्स ऑडियो एंड वीडियो दोनों होएगा. जब ज्वाइन करेंगे तो यू विल ऑफकोर्स गेट एक्सेस टू दैट मंथ्स पॉडकास्ट, बट लाइक एवरीथिंग एल्स जो पॉडकास्ट है वो भी पुरानी जो पॉडकास्ट होंगी वो सारी की सारी लाइब्रेरी में सेव होंगी. सो एनी मंथ यू ज्वाइन यू विल गेट एक्सेस टू दैट मंथ्स पॉडकास्ट एंड ऑल्सो द रिकॉर्डिंग्स ऑफ ऑल द प्रीवियस पॉडकास्ट. द फोर्थ बेनिफिट, एंड दिस इज गोइंग टू बी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर द अर्ली बिगिनर गिटार प्लेयर्स, इज कि आपको अकेडमी की मेंबरशिप के साथ मेरा स्टेज 1 कोर्स, जो मेरा लर्न गिटार इन 30 डेज स्टेज 1 कोर्स है, जो करंटली 1500 का मैं सेल करता हूँ, उसका आपको फ्री
फ्री एक्सेस मिलेगा. बट काइंडली नोट कि आपको एक्सेस मंथली सब्सक्रिप्शन के हिसाब से मिलेगा. सो इफ यू स्टे सब्सक्राइब फॉर वन मंथ तो आपको उस कोर्स का एक्सेस वन मंथ मिलेगा. अगर आप दो महीने तक रहते हैं तो आपको उस कोर्स का एक्सेस दो महीने तक मिलेगा. ठीक है. सो जो एक्सेस है वो आपकी सब्सक्रिप्शन से लिंक्ड रहेगा. नाउ दिस डज नॉट मीन कि मैं अपना स्टेज वन कोर्स को सेल नहीं कर रहा. आई विल स्टिल कंटिन्यू टू सेल इट एट दी ओरिजिनल प्राइस ओनली. लेकिन ऑफकोर्स वो वाला जो है वो उनके लिए है जिनको लाइफ टाइम एक्सेस चाहिए. ये वाला उनके लिए है जो एक ही महीने या मंथली एक्सेस करना चाहते हैं. बट रिमेंबर वन थिंग, अगर आप अर्ली बिगिनर नहीं भी हैं तब भी माई रिकमेंडेशन इज कि आप एक बारी क्विकली स्टेज वन कोर्स को देख जरूर लीजिएगा. क्योंकि इस कोर्स में मैंने सारे के सारे इंपॉर्टेंट लेफ्ट एंड राइट हैंड फंडामेंटल्स बताए हैं. एंड मेरे हिसाब से इट्स ऑलवेज बेटर टू स्टार्ट ऑफ द राइट वे दैन टू अनलर्न एंड रीलर्न लेटर. ठीक है. क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है. तो अगर मान लीजिए आप लेट बिगिनर या इवन अर्ली इंटरमीडिएट प्लेयर भी हैं तो माई रिकमेंडेशन इज आपको स्टेज वन का एक्सेस तो मिलेगा ही मेंबर बनने पे. तो स्टेज वन का जो कोर्स है उसको जरूर देख लीजिएगा. नाउ द फिफ्थ बेनिफिट इज समथिंग दैट आई एम वेरी श्योर यू विल बी वेरी एक्साइटेड अबाउट. वो क्या है? तो जनरली मैंने क्या देखा है कि जो हमारा इंडियन सब कॉन्टिनेंट है यहाँ पे म्यूजिशियंस डोंट गेट एक्सेस टू फॉर्मल म्यूजिक ट्रेनिंग. बाई फॉर्मल म्यूजिक ट्रेनिंग आई मीन जो ग्रेड्स होते हैं, ग्रेड लर्निंग, ट्रिनिटी, रॉक स्कूल, ये सब. तो जनरली हम ये सब चीज़ें करते नहीं हैं. नाउ आर दीज सर्टिफिकेशंस रियली इंपॉर्टेंट? नॉट नेसेसरली. लेकिन मैंने क्या देखा है कि जिन लोगों ने फॉर्मली म्यूजिक ट्रेनिंग नहीं करी होती उनके दिमाग में हमेशा ये एक ब्लॉक होता है कि जिन्होंने फॉर्मल ट्रेनिंग करी है दोज म्यूजिशियंस आर बेटर. एंड मैं चाहता हूँ कि ये जो ब्लॉक है इसको निकालना. विच इज वाई एज अ मेंबर ऑफ द अकेडमी यू विल ऑल्सो गेट एक्सेस टू ऑल ऑफ माई वर्कशॉप्स जिसमें मैं कंप्लीट ट्रिनिटी का सिलेबस करने वाला हूँ राइट फ्रॉम ग्रेड इनिशियल टिल ग्रेड 8 विच इज लाइक द प्रो लेवल. ठीक है. सो दिस इज गोइंग टू बी, ये भी इनफैक्ट पूरी सिलेबस की बुक्स नहीं है, अभी और भी बुक्स है मेरे पास. बट दिस इज जस्ट टू शो कि हम ये सब भी करने वाले हैं. नाउ जस्ट टू लेट यू नो, ये जो बुक्स होती हैं दीज आर ऑफकोर्स वेरी एक्सपेंसिव. एंड ऑफकोर्स अगर आप सर्टिफिकेशन करना चाहते हैं देन यू ऑल्सो नीड टू सिट फॉर द टेस्ट. आपको उसको टेस्ट की भी फी करनी पड़ेगी. ठीक है. तो अगर तो मान लीजिए आप ये सब चीज़ें करना चाहते हैं फॉर दैट सर्टिफिकेट, ग्रेट, यू कैन एक्चुअली गो थ्रू द वर्कशॉप जो मैं बनाने वाला हूँ. एंड उसमें आपका ईजिली आप सारे एग्जाम्स क्लियर कर लेंगे. या मान लीजिए आप बुक्स में स्पेंड नहीं भी करना चाहते या एग्जाम की फी में स्पेंड नहीं करना चाहते एंड द सर्टिफिकेट डजंट रियली मीन एनीथिंग टू यू. लेकिन आप सिर्फ ये चाहते हैं कि मेरे को पूरा का पूरा सिलेबस जो है उसमें ट्रेंड होना चाहिए, देन डेफिनेटली ज्वाइनिंग म्यूजिक अकेडमी मेक्स सेंस फॉर यू. अब जब आप अकेडमी ज्वाइन करेंगे ऐसा नहीं है कि आपको डे वन में ही इन सारी वर्कशॉप्स का एक्सेस मिल जाएगा. इट्स कॉल्ड अ लर्नर्स पाथ फॉर अ रीजन. एंड इस सबको मैंने प्लान कराया है बाय कीपिंग एन एब्सोल्यूट बिगिनर इन माइंड. क्योंकि ऑफकोर्स ये जो पाथ है ये बिगिनर टू एडवांस लेवल तक जाता है ना. सो हाउ इट्स गोना वर्क इज कि जब आप ज्वाइन करेंगे यू विल गेट एक्सेस टू माई स्टेज वन कोर्स. अगेन आई एम अज्यूमिंग कि आप एब्सोल्यूट बिगिनर हैं. तो पहले तीन महीने माई अजम्पशन इज कि आप स्टेज वन का कोर्स करेंगे एंड ऑफकोर्स यू नो यू विल गेट बेटर इन प्लेइंग सम सॉन्ग्स एंड सम एक्सरसाइजेस एंड डेवलपिंग फिंगर स्ट्रेंथ. उसके बाद मंथ फोर में ऑटोमेटिकली आपका ट्रिनिटी का ग्रेड इनिशियल जो है वो अनलॉक हो जाएगा. फिर उसके बाद आप उसको तीन महीने लगाएंगे उसमें एंड देन आफ्टर थ्री मंथ्स आपका ग्रेड वन जो है उसका कोर्स अनलॉक हो जाएगा. ये जो ड्यूरेशन है बिटवीन कोर्सेज ये ऑफकोर्स मैंने ट्रिनिटी एंड बाकी जो सर्टिफिकेशंस होते हैं उनके ही जो रिकमेंडेड आवर्स ऑफ लर्निंग होते हैं उसके हिसाब से प्लॉट करा है. सो देयर इज अ कंप्लीट पाथ दैट हैज बीन प्लान्ड एंड ये पाथ जो है ये 5-year प्लान है. सो बेसिकली अगर आप आज ज्वाइन करेंगे द प्लान इज इन द नेक्स्ट 5 years यू शुड बी केपेबल इनफ टू क्लियर ऑल द ग्रेड एग्जाम्स ऑफ ट्रिनिटी. एंड बिलीव मी 5 years इज एक्चुअली अ वेरी शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम कंसिडरिंग कि आप एब्सोल्यूट बिगिनर लेवल से एकदम प्रो लेवल पे जा सकते हैं. नाउ आई एम वेरी श्योर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन भी होगा कि मेरे जो बाकी कोर्सेज हैं जो मेरा लर्न गिटार इन 30 डेज स्टेज कोर्स है दैट इज ऑल्सो लाइक अ लर्नर्स पाथ राइट. स्टेज वन इज अर्ली बिगिनर, स्टेज टू इज लेट बिगिनर, स्टेज थ्री इज अर्ली इंटरमीडिएट एंड सो ऑन. तो इस लर्नर्स पाथ में जो मेरे कोर्सेज हैं एंड इस लर्नर्स पाथ में जो कि ट्रिनिटी के कोर्सेज हैं इनमें क्या डिफरेंस है? तो आई वुड से कि जो ये वाला लर्नर्स पाथ है जो कि मेरी लर्न गिटार इन 30 डेज सीरीज है दैट इज माई सिलेबस, ये वाला जो लर्नर्स पाथ है ये ट्रिनिटी का सिलेबस है. दोनों में ऑफकोर्स सिमिलैरिटीज भी हैं, थोड़ी बहुत डिफरेंसेस भी हैं. तो दोनों में गिटार प्लेइंग तो है ही ऑफकोर्स, दोनों में साइट रीडिंग भी है, दोनों में एयर ट्रेनिंग भी है एंड लॉट ऑफ अदर थिंग्स. बट आई वुड से कि जो मेरे वाला सिलेबस है दैट इज मोर वेल राउंडेड इन द सेंस कि इसमें आप ब्लूज सीखेंगे, इसमें आप जैज सीखेंगे, इसमें आप रॉक मेटल डिफरेंट डिफरेंट जॉनर्स फिंगर स्टाइल परकसिव ये सब चीज़ें सीखेंगे. लेकिन जो ट्रिनिटी का सिलेबस है दैट इज मोर सेंटर टूवर्ड्स क्लासिकल प्लेइंग. नाउ आई नो कि ट्रिनिटी के जो एग्जाम पीसेज होते हैं उसमें अब थोड़े डिफरेंट जॉनर्स भी उन्होंने डालने शुरू कर दिए. बट स्टिल यू नो ये लर्नर्स पाथ में यू आर लर्निंग स्पेसिफिक थिंग्स. ये लर्नर्स पाथ जो है ये आपके
ओवरऑल स्किल्स को बिल्ड कर रहा है, ठीक है? ये हम सिलेबस को क्लियर कर रहे हैं, यहाँ पे हम स्किल्स को डेवलप कर रहे हैं. सो देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ अ डिफरेंस. ऑफ कोर्स आई विल मेक अ मोर डिस्क्रिप्टिव वीडियो बाद में, जिसमें मैं दोनों में डिफरेंसेस एंड सिमिलैरिटीज एक्सप्लेन कर सकता हूँ. बट इधर मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि अगर आप मेंबर बनेंगे, यू विल गेट एक्सेस टू ऑल ऑफ दीज रियली इनक्रेडिबल वर्कशॉप्स, डिस्क्रिप्टिव वर्कशॉप्स, जिसमें हम पूरा का पूरा ट्रिनिटी का सिलेबस करने वाले हैं, ताकि आपके दिमाग में जो मेंटल ब्लॉक है वो निकल जाए. The next benefit of joining the academy is something which I think is a huge advantage of being a part of any music school, and that is networking. So, iske liye you will get access to the forum, which is the campus. And ye jo campus hai, this is going to be very different from the other jo groups hote hain, jaise Facebook groups hote hain, because I actually am the admin of a lot of Facebook groups as well. So, अभी जो फोरम है, दिस इज स्टिल गोइंग टू बी अंडर कंस्ट्रक्शन, बिकॉज मैं चाहता हूँ कि जो अकेडमी मेंबर्स हों उनके साथ मैं फीडबैक लूँ. ऑफ कोर्स आई हैव सम आइडियाज एज वेल, बट मैं चाहता हूँ कि दिस शुड नॉट बी एनी अदर ग्रुप जिसमें लोग बस अपने वीडियोज डालते हैं, बोलते हैं प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल. सो दैट्स नॉट व्हाट आई वॉन्ट कि जेन्युइन नेटवर्किंग होनी चाहिए. सो उसी के अराउंड मैं चाहता हूँ ये कैंपस को हम कंस्ट्रक्ट करेंगे. एंड आई हैव सम आइडियाज कि देयर आर गोइंग टू बी सम लिसनिंग सेशंस, कोई लाइव सेशंस होंगे जिसमें एवरीबडी इज गोइंग टू बी अ पार्ट. एंड यू नो आई हैव सम आइडियाज, बट आई स्टिल वॉन्ट कि आप सबके मैं इनपुट्स लूँ. सो दिस सेक्शन इज स्टिल गोइंग टू बी अंडर कंस्ट्रक्शन, बट वेरी सून हम इस सेक्शन को भी लॉन्च कर देंगे. नाउ जस्ट टू लेट यू नो, दीज आर जस्ट सम ऑफ द लॉन्च बेनिफिट्स. विद टाइम मेरे पास थोड़े बहुत और भी आइडियाज हैं, मैं इसमें थोड़े एडिशनल एलिमेंट्स डालना चाहता हूँ, जस्ट टू मेक इट अ वेरी वेरी होलसम एक्सपीरियंस फॉर ऑल ऑफ अस. एंड द इंटेंट इज कि मैं जो मेंबर्स हैं उनको मैक्सिमम वैल्यू दे सकूँ फॉर देयर इन्वेस्टमेंट. विच ब्रिंग्स अस टू अ वेरी इंपॉर्टेंट डिटेल कि जो अकेडमी है इसकी मेंबरशिप is of course paid. Now before I tell you the number, I want ki aap khud sochiye ki aapko kya kuch benefits mil rahe hain, and in benefits ke against what do you think is the right number. So let me just quickly reiterate for you. You will be getting access to two really descriptive masterclasses har mahine. You'll be getting access to two live classes with me. You'll be getting access to the podcast, one podcast every month. You'll get access to my stage one course. You'll also get access to the entire ट्रिनिटी की वर्कशॉप्स, ठीक है? नाउ दिस इज जस्ट इन एनी पर्टिकुलर मंथ दैट यू ज्वाइन, आपको ये सब चीजें मिल रही हैं. बट एट द सेम टाइम जो पॉडकास्ट है, वर्कशॉप है, जो लाइव क्लासेस हैं, ये हिस्टोरिक जितनी भी होंगी आपको उन सब का एक्सेस भी मिलेगा. एंड ऑफकोर्स the opportunity to network with a lot of fellow musicians. इन सब के चार्जेस कितने होने चाहिए, ठीक है? सो जस्ट थिंक अबाउट इट एंड आई विल टेल यू व्हाट द नंबर इज गोइंग टू बी. तो ऑफकोर्स इवेंचुअली इन अ कपल ऑफ मंथ्स ये नंबर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, बट द लॉन्च प्राइसिंग इज 699 रुपीज प्लस टैक्सेस. सो दैट इज इट, आपको सिर्फ 699 प्लस जो टैक्स होते हैं वो देने हैं टू बी अ मेंबर ऑफ दिस इनक्रेडिबल अकेडमी. नाउ यू कैन एक्चुअली गो फॉर अ मंथली सब्सक्रिप्शन, कि आप हर महीने पे करते रहेंगे, और इफ यू वॉन्ट यू कैन ऑल्सो गो फॉर एन एनुअल सब्सक्रिप्शन. अब जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है, करंटली द चार्ज इज गोइंग टू बी 699 × 12, ठीक है? ऑफ कोर्स लेटर ऑन आपको एनुअल पे थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन अभी क्योंकि 699 इज अ लॉन्च प्राइसिंग, तो अगर आप एनुअल लेते हैं देन यू विल बी एबल टू लॉक इन द लॉन्च प्राइसिंग फॉर द नेक्स्ट 12 मंथ्स, क्योंकि ये लॉन्च प्राइसिंग हमेशा नहीं रहेगी. माय प्लान इज टू इंक्रीज इट टू 999 प्लस टैक्सेस इन अ कपल ऑफ मंथ्स, लेकिन अगेन अगर आप एनुअल लेते हैं तो यू गेट टू लॉक द 699 प्राइस फॉर द नेक्स्ट 12 मंथ्स. ऑफ कोर्स अगर आपको अकेडमी का मेंबर बनना है तो यू जस्ट नीड टू क्लिक ऑन द लिंक बिलो, व्हिच इज www.musicedacademy.com, एंड वहाँ पे आप साइन अप कर सकते हैं. एंड पेमेंट करने के आपका मल्टीपल ऑप्शंस हैं, यू कैन पे बाय क्रेडिट कार्ड, यू कैन पे बाय डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, पेटीएम, गूगल पे, जो भी आप सोच सकते हैं, ऑल दोज पेमेंट मीडियम्स आर गोइंग टू बी देयर. लेकिन माय रिकमेंडेशन टू यू इज, अगर आप क्रेडिट कार्ड से पे कर रहे हैं तो आपको दो ऑप्शंस दिखेंगी, आपको रेजर पे दिखेगा, आपको स्ट्राइप दिखेगा. माय रिकमेंडेशन इज, अगर आप क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं देन स्टार्ट ऑफ विद स्ट्राइप. अगर आपका स्ट्राइप नहीं होता देन यू गो टू रेजर पे. अगर आपने नॉन क्रेडिट कार्ड से पे करना है देन जस्ट गो टू रेजर पे, चूज द मीडियम दैट यू वॉन्ट एंड यू कैन मेक द पेमेंट. बट मैं आपको एक चीज तो बताना भूल ही गया, एंड वो ये है कि आप में से जितने भी लोगों ने मेरे अब तक कोर्सेज परचेज करे हैं टिल दिस वेरी मोमेंट, जिन्होंने भी मेरा कोई भी कोर्स, चाहे स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री, लर्न मोड्स, प्रैक्टिकल म्यूजिक थ्योरी, लर्न जैज, कोई भी मेरा कोर्स लिया है, उन सबको इस अकेडमी का 1 month के लिए फ्री मेंबरशिप मिलने वाली है. तो आप सबका जो डेटा है वो मेरे पास ऑलरेडी है, एंड उसको मैंने अपने डेवलपर से बोल के इस सिस्टम में इंक्लूड करा दिया है. तो लेटेस्ट बाय टुमारो आपका जो ईमेल एड्रेस था जिसके साथ आपने साइन अप किया था विद माय कोर्सेज, आपको उसमें आपका यूजर नेम एंड
पासवर्ड मिल जाएगा सो यू विल गेट एक्सेस टू द म्यूजिक एकेडमी फॉर वन मंथ फॉर फ्री. इज नॉट एक्साइटिंग. नाउ वन लास्ट थिंग, हमने अकेडमी का लॉन्च तो कर दिया लेकिन जो कॉन्टेंट होगा वो ग्रेजुअली इसमें ऐड होएगा. तो अगर मान लीजिए आप आज मेंबर बनते हैं तो यू आर मेंबर टिल द 11th ऑफ अगस्त. अगर आप मंथली लेते हैं तो आप 11th अगस्त तक होंगे, तो आपको अगले कुछ हफ्ते में आपको वर्कशॉप दिख जाएगी और आपको बहुत सारे गिटार लेसन भी दिखेंगे एंड यू नो फिर आपको लाइव क्लास होगी, उसकी डिटेल्स भी आ जाएंगी. सो डोंट वरी, आपको इमीडिएटली शायद चीज़ें ना दिखें लेकिन यू विल गेट ऑल ऑफ दैट कॉन्टेंट विद इन द नेक्स्ट वन मंथ. Okay, so that's pretty much all the information that I wanted to give you about the academy. I am very, very excited. And just remember ki hamara jo intent hai academy ka wo yehi hai, to give you the best quality content in a very simple, structured and selective way. To agar aapko ye mera SSS model ya mera teaching style pasand hai and you are interested in all those benefits jo aapko academy ke saath mil rahe hain, then definitely go to the description box. Wahan pe aapko link mil jayega. You can click on that and become a member right now. एंड अगर आप अकेडमी के मेंबर नहीं भी बनते, डोंट वरी, ऐसा नहीं है कि मैं यूट्यूब में कंटेंट नहीं पोस्ट करने वाला. अब से आप देखेंगे कि यूट्यूब में बहुत सारा कंटेंट आने वाला है. यू गाइस विल हैव अ लॉट ऑफ फन वेदर ऑर नॉट यू आर पार्ट ऑफ द अकेडमी ऑर नॉट. बट ऑफ कोर्स मैं तो यही चाहूंगा कि आप अकेडमी के भी मेंबर बने, बिकॉज आई कैन गारंटी ऑन वन थिंग कि जो आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं इस अकेडमी में को ज्वाइन करने के, दीज विल फार आउट वे द इन्वेस्टमेंट दैट यू आर एक्चुअली डूइंग इन बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस अकेडमी. Okay, so sign up and I'll see you in the Music Edge Academy. This is Adit Kunra signing off. I'll see you guys in the next video. Take care.